सो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं मेरी आंख काफी हद तक ठीक हो चुकी है, अब थोड़ा सा बस रह गया, देख सकते हैं बाकी पूरी मेरी आंख ठीक हो चुकी है। सो गाइस आपका बहुत बहुत थैंक यू जिन्होंने मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम किया और मुझे गेट वेल सून बोला और जिन्होंने हमने आशीर्वाद दिया और साथ में दुआ दी, जिसके चलते गाइस मेरी आंख काफी हद तक ठीक हो चुकी है। बस थोड़ा सा और रह गया, जो भी लगता है गाइस मेरे को वो भी 10-15 दिन में ठीक हो जाएगी। तो गाइस मेरे को जो पता है मैं अभी लगातार 3 वीडियो डाला, उसके बाद एक वीडियो में नहीं डाला, मतलब मैं पिछले सैटरडे को वीडियो नहीं डाल पाया था गाइस, इसी चलते नहीं डाल पाया था क्योंकि गाइस क्या हो गया था कि थोड़ा सा मेरे घर से कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था, इस चलते मैं वीडियो नहीं डाल पा रहा था। लेकिन मैं दोबारा से आपके लिए इस बार वीडियो लेके आ गया हूँ गाइस। इस बार हम क्या करने वाले पता है, इस बार हम तहलका मचाने वाले हैं गाइस। हम 50,000 के अंदर एक ऐसा बिल्ड करने वाले हैं ना, जिसके अंदर आप बोल सकते हो गेमिंग तगड़ी, बोल सकते हो एडिटिंग तगड़ी, स्ट्रीमिंग वो भी कर सकते हो। मतलब आपको मैं आज बताने वाला हूँ बेस्ट पीसी बिल्ड अंडर 50,000। मतलब समझो 50,000 के अंदर जो आप बेस्ट बिल्ड कर सकते हो ना पीसी, वो जो आपको बताने वाला, जिसके अंदर आप अच्छी वाली गेमिंग कर लोगे, GTA 5 जैसे गेम 100+ FPS के साथ खेल लोगे, बता रहा हूँ इजीली आप इसके अंदर एडिटिंग कर लोगे अच्छे से, साथ ही साथ में इसके अंदर आप इजीली स्ट्रीमिंग भी कर लोगे। तो चलो करते हैं शुरू। सो गाइस प्रोसेसर की बात करूँ ना, तो प्रोसेसर के इसके अंदर हम यूज कर रहे हैं Ryzen 5 का 3600। गाइस ये जो प्रोसेसर है 6 कोर और 12 थ्रेड के साथ आता है, तो समझ सकते हो 6 कोर 12 थ्रेड इसके अंदर आपको मिलता है। तो गाइस ये आपको गेमिंग भी काफी अच्छी करा के देने वाला है। और साथ ही साथ में 6 कोर और 12 थ्रेड होने का ना ये है कि बोल सकते हो अगर इसके अंदर हाइपर थ्रेडिंग अनेबल कर देते हो तो इसके अंदर आप 12 कोर 12 थ्रेड अचीव कर सकते हो, जो 6 कोर आपको वर्चुअल कोर मिल जाएंगे, जिस चलते गाइस आप स्ट्रीमिंग वगैरह भी करोगे और गेमिंग भी दोनों साथ में भी करोगे तो गाइस काफी हद तक झेल लेगा, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। प्राइस की बात करें तो गाइस आपको 15,000 के आसपास इजीली अवेलेबल हो जाएगा। गाइस बात करें मदरबोर्ड की, तो गाइस मदरबोर्ड के अंदर हम यूज करने वाले MSI का B450 मदरबोर्ड, जो कि गाइस बोल सकते हैं बेसिक से एंट्री लेवल B450 मदरबोर्ड होने वाला है। मैं आपको बताऊं इसमें दोबारा से मैं कोई कंपनी स्पेसिफाई नहीं करता, मैं हर वीडियो में बोल रहा हूं कि मैं मदरबोर्ड में कंपनी स्पेसिफाई नहीं करता। क्यों नहीं करता गाइस पता है, इसका एक रीजन ये है गाइस, होता है क्या काफी लोगों के ऑफलाइन मार्केट में MSI सस्ता मिलता है, काफी लोग के मार्केट में बोल सकते हैं ASUS सस्ता मिलता है, इसलिए गाइस मैं कोई कंपनी स्पेसिफाई नहीं करता। क्योंकि अगर मैं कोई कंपनी स्पेसिफाई कर दूं आपके मार्केट में, जो आपको वो कंपनी स्पेसिफिक महंगी मिले और दूसरी सस्ती मिले तो आपका पैसा बर्बाद होगा, जो कि गाइस मैं बिल्कुल नहीं चाहता। इसलिए गाइस मैं आपको क्या करता हूं, एक कंपनी रेकमेंड नहीं करता, आपको बता देता कि आपको लेना है, आप जाके अपने ऑफलाइन में पता कर सकते हो, जिस कंपनी का आप सबसे सस्ता मिला आप ले सकते हो। गाइस इसके अंदर मैं आपको रेकमेंड करूंगा B450 मदरबोर्ड, जो कि गाइस आप MSI का ले सकते हो, ASUS का ले सकते हो, गैलेक्सी का ले सकते हो, और भी काफी सारी कंपनियां बनाती हैं, इनका ले सकते हो। बस ध्यान रखना कि रेनाउंड कंपनी का लेना, किसी वेल नोन कंपनी का मत लेना। गाइस बात करें रैम की, तो गाइस रैम के अंदर हम यूज करने वाला है 8GB की 2 स्टिक, जो कि होने वाली गाइस हमेशा की तरह मेरी फेवरेट डाटा की D30 रैम, जो कि गाइस हम 8+8 2GB मतलब 8+8 2 स्टिक यूज करने वाले हैं 8GB की, तो टोटल रैम इसके अंदर यूज करेंगे 16GB। गाइस बात करें स्टोरेज की, तो गाइस स्टोरेज के अंदर यूज करने वाले 120GB के SSD, जो कि गाइस आपको अराउंड बोल सकते हो इसके अंदर हमने एक्चुअली डुअल स्टोरेज यूज करने वाले गाइस। इसके अंदर सबसे पहले हम यूज करने वाले 120GB के SSD, जो कि गाइस आपको अराउंड बोल सकते हो 1300-1400 के आसपास मिल जाएगा, जिसके अंदर आप ऑपरेटिंग सिस्टम डालोगे, जिसके चलते गाइस आपकी जो स्नैपी परफॉर्मेंस है काफी ज्यादा स्नैपी हो जाएगी। मतलब अगर आप इसे यूज करते हो चालू जल्दी होगा, मतलब बोल सकते हो जो बूट टाइम होगा ना वो आपका काफी ज्यादा कम होगा, या आपको तकरीबन 10-15 सेकंड में ही बूट होकर मिल जाएगा। वरना एक हार्ड डिस्क पे स्टोर करोगे तो काफी ज्यादा टाइम लेता है स्टार्ट होने, और पीसी पे इतना स्नैपी नहीं चलता। इसलिए आपको रेकमेंड करूंगा 120GB की हार्ड डिस्क लेना। अगर सेकेंडरी स्टोरेज के अंदर एक यूज करने वाले हैं बोल सकते हो 500GB की हार्ड डिस्क, जो कि WD की लोगे तो गाइस वो आपको तकरीबन बोल सकते हो 1500 के आसपास वो भी आपको मिल जाएगी। तो टोटल इसके अंदर गाइस आपको बोल सकते हो 720GB मिलने वाली है, जो कि गाइस काफी बोल सकते हो इनफ है, अभी के हिसाब से इनफ है गाइस। क्योंकि आगे चल के आप चाहो ना तो हार्ड डिस्क लगा के और बोल सकते हो बढ़ा सकते हो स्टोरेज, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप जितनी चाहो उतनी हार्ड डिस्क लगा लो और स्टोरेज बढ़ा सकते हो, तो उसमें आपको कोई भी फ्यूचर में दिक्कत नहीं होने वाली, जितनी चाहो उतनी बढ़ा सकते हो। हाँ SSD के लिए भी कोई ब्रांड में स्पेसिफाई नहीं कर रहा हूँ, आप क्रूशल की ले सकते हो, जेब्रॉनिक्स की ले सकते हो, सैमसंग की ले सकते हो, या जो भी आपको ब्रांड पसंद है आप ले सकते हो। लेकिन मैं आपको रिकमेंड क्रूशल की ले लेना, वो काफी ज्यादा आपको सस्ती मिलती है। क्रूशल जेब्रॉनिक्स ये सब की लेना काफी ज्यादा सस्ती मिलती है और काफी अच्छी चलती है, सभी को कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली। पावर सप्लाई गाइस वही मैं गीगाबाइट की रिकमेंड करने वाला हूँ गाइस, 2200 रुपए की पावर सप्लाई। और मैं बता दूं हमेशा क्यों रिकमेंड करता हूँ गीगाबाइट की 450 वाट वाली पावर सप्लाई, क्योंकि गाइस ये ना इकलौता ऐसा पावर सप्लाई है जो कि आप बोल सकते हो आपको 450 वाट का आता है इस बजट के अंदर। असल में 450 वाट के तो काफी सारे मिल जाएंगे, होता क्या गाइस जिनके तो कोई सर्टिफिकेशन नहीं रहती, लेकिन इकलौता ऐसा गाइस जो कि सर्टिफिकेशन के साथ आती है। जी हाँ गाइस, जिसके अंदर आपको एक ब्रॉन्ज सर्टिफिकेशन मिलता है, इसलिए गाइस मैं आपको रिकमेंड करता हूँ ये वाली पावर सप्लाई। और इस बजट में भी हम यही पावर सप्लाई यूज करने वाले हैं, गीगाबाइट की आती है 450 वाट की, और हाँ ब्रॉन्ज सर्टिफिकेशन के साथ आती है। प्राइस की बात करूँ सिर्फ 2200 रुपए में आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगी, अमेजोन से ऑफलाइन मार्केट जहां चाहे वहां से ले सकते हैं। गाइस बात करूँ ना ग्राफिक्स कार्ड की, तो काफी सारे लोग सोच रहे हैं कि यार इस बजट में इस टाइम पे हम कौन सा ग्राफिक्स कार्ड यूज करें जो कि 50,000 के अंदर हमें बिल्ड करके दे रहा है। तो गाइस इस टाइम पे मुझे पता है हमें काफी एक पुराना ग्राफिक्स आपको रिकमेंड करना, लेकिन अभी के हिसाब से भी ना गाइस वो इतना कैपेबल है कि आपको 1080p पे गेमिंग करा सकता है, स्ट्रीमिंग करा सकता है, एडिटिंग करा सकता है, सब कुछ करा सकता है। इसलिए मैं अभी भी गाइस आपको वही रिकमेंड करूंगा, इसे आप ले सकते। सो गाइस आप ले सकते हैं RX 570, जो कि गाइस 4GB VRAM के साथ आता है। मैं आपको फिर बोल दूं, आप कई लोग सोच रहे होंगे यार RX 570 वो तो हम 3 साल पहले बिल्ड में यूज किया करते थे, लेकिन गाइस मैं आपको क्या बताऊं, मार्केट का आज हाल ऐसा है ना, जो बोल सकते हो MRP है ना जीपी की, वो उससे आपको
15,000, मतलब बोल सकते हो यार जितने की जीपीयू ना उसका डबल रेट आपको मिल जाए, इतना इतना पे करना पड़ रहा है। और गाइस बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी नहीं होंगे, बिल्कुल वर्थ नहीं करेंगे उस बजट में। अगर आपको एक 15,000 ग्राफिक्स कार्ड 30,000 मिलता है और आपसे 30,000 में लेते हो तो गाइस कहाँ से वो वैल्यू फॉर मनी हुआ, वो आपका 15,000 सिर्फ वेस्ट हो रहा है। इसलिए गाइस मैं आपको रेकमेंड करूंगा, 3-4 साल पुराना लॉन्च हुआ था RX 570, लेकिन आज के डेट के हिसाब से गाइस काफी तगड़ी आपको परफॉर्मेंस निकाल के दे देगा। इसलिए मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि इसमें आप RX 570 ले लेना। और गाइस अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है ना तो गाइस आप एक बार ना जाके इसका रिव्यू देखना RX 570 का कि कितनी तगड़ी गेमिंग करा सकता है, या बोल सकते हो कितनी तगड़ी आपको बोल सकते हो स्ट्रीमिंग एडिटिंग सब करा सकते हो। तो गाइस एक बार आपको अगर डाउट हो कि कैसी परफॉर्मेंस देगा तो यूट्यूब पे जाके गाइस आप सीधे से सर्च कर लेना Ryzen 3600 प्लस RX 570 गेमिंग परफॉर्मेंस। तो गाइस आपको इसमें पता चल जाएगी कि हर गेम में 100 FPS के पार आपको खिलाएगा, तो बड़ा मजा आएगा गाइस। इसलिए मैं बोल रहा हूँ आपको ये RX 570 यूज कर लेना। 4GB की है। प्राइस की बात करूँ तो 14-15 हज़ार में मिल जाएगा। मुझे पता है ये पहले 10,000 का आया करता था, लेकिन गाइस अभी जान रहे हो जीपी की प्राइस बढ़ रही है, तो ये 14-15 हज़ार का मिल जाएगा। वरना गाइस अगर आपको सेकंड हैंड मिलता है तो वो भी आप यूज कर सकते हो, आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है। फिर आपको इस बजट में कोई वारंटी वाला या विदाउट वारंटी वाला कोई अच्छी कंडीशन में कोई बहुत तगड़ा 20 वाला ग्राफिक्स कार्ड मिल सकता है तो आप वो भी ले सकते हो, तो और ज्यादा तगड़ा हो जाएगा। लेकिन गाइस इसमें हम पूरे नए पार्ट्स यूज करने वाले, इसलिए गाइस इसके अंदर हम एक RX 570 यूज करेंगे 4GB वाला, जो कि आपको अराउंड 14-15 हज़ार के आसपास मिल जाएगा। तो गाइस बात करूं कैबिनेट का, तो कैबिनेट भी इसके अंदर हम कोई लोकल कैबिनेट नहीं यूज करने वाला है। इसके अंदर एक RGB अच्छा सा तगड़ा सा आप बोल सकते हो ट्रांसपेरेंट साइड पैनल वाला यूज करने वाला है, जो कि गाइस एंटेक की तरफ से है, एंटेक्स NX 260। गाइस इसकी बात करो तो गाइस आपको सिर्फ बोल सकते हो सिर्फ मेरे ख्याल से 2600 रुपीज का आपको अवेलेबल हो जाएगा गाइस। और मैं बता दूं भाई अभी ऑनलाइन अभी आया नहीं है, ये आपको ऑफलाइन ही ढूंढना पड़ेगा, कि अभी ऑफलाइन मार्केट में ही मिल रहा है, ऑनलाइन अभी तक लॉन्च नहीं हुआ, या ऑनलाइन अभी Amazon फ्लिपकार्ट हर जगह मैंने चेक किया कहीं अवेलेबल नहीं था। तो गाइस मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ऑफलाइन ले लेना NX 260। गाइस ये बता दो आपको सिर्फ 2600 के प्राइसिंग के साथ मिलता है। इसके अंदर आपको बता 2600 में क्या क्या मिलता है, तो 2600 में इसके अंदर आपको प्ले इंक्लूडेड 3 RGB फैन मिल जाती है। वैसे अगर आप एक RGB फैन ही लेने जाओगे ना तो 500 के आसपास मिलता है, 3 लगाओगे 1500 यही हो जाएगा, मतलब समझ रहे हो। आपको कैबिनेट सिर्फ 1600 पे मिलने वाला है। और गाइस समझ जाओ, साथ ही साथ मैं आपको एक चीज और बता दूं मैं कि इसके अंदर गाइस आपको PSE स्टाउट भी मिलता है। तो आप समझ सकते हैं 2600 का कैबिनेट जिसके अंदर आपको ट्रांसपेरेंट पैनल मिल जाते हैं, 3 RGB फैन मिल जाते हैं, साथ ही साथ में गाइस POC श्राउड मिल जाता है, तो कितना तगड़ा और कितना वैल्यू फॉर मनी ये कैबिनेट है। तो इसलिए गाइस मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि एंटेक का NX 260 ले लेना, सिर्फ आपको 2600 के आसपास अवेलेबल हो जाएगा और इस हमारे बिल्ड के लिए बेस्ट रहेगा। और इसका एयर फ्लो भी काफी अच्छा, तो किसी भी तरह की दिक्कत नहीं हो। सो होप गाइस आपको बिल्ड पसंद है। गाइस बिल्ड पसंद है वीडियो को लाइक कर देना गाइस, साथ ही साथ में गाइस आपको पुरानी वीडियोस कैसी लग रही है, ये वीडियोस कैसी लग रही है जरूर से कमेंट करके बता देना। और गाइस जो भी पहला कमेंट करके निश्चित तरह पिन कर दूंगा। इस वीडियो में बहुत ज्यादा मेहनत है, तो प्लीज से प्लीज लाइक कर देना, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना। साथ ही साथ में गाइस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, जैसे हम्बल रिक्वेस्ट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि ग्राफ दोबारा नीचे जा रहा है तो आप ही जो उसको दोबारा ऊपर ले जा सकते हो। प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो बस गाइस वीडियो में इतना ही था, थैंक यू।